नरेंद्र मोदी मोहाली आ रहे हैं इसी के मद्देनजर शहर में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं पंजाब पुलिस के करीब एक हजार जवान हवाई अड्डे और उसके आसपास के एरिया में तैनात किए गए हैं हवाई अड्डे के अंदर सेंट्रल इंडस्ट्रियल पुलिस फोर्स के जवानों को तैनात किया गया है हर जगह बैरिकेटिंग की गई है हवाई अड्डे के बाहर स्वेट के जवान बनाकर पहरा दे रहे हैं आप एक बार फिर से बता दें अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का 11 सितंबर को उद्घाटन करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोहाली आ रहे इसी के मद्देनजर शहर में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं पंजाब पुलिस के करीब 1000 जवान हवाई अड्डे और उसके आसपास के एरिया में तैनात कर दिए गए हैं हवाई अड्डे के अंदर सेंटर इंडस्ट्रियल पुलिस फोर्स के जवानों को भी तैनात हर जगह बैरिकेटिंग की गई है हवाई अड्डे के बाहर स्वेट के जवान बंकर बनाकर पहरा दे रहे हैं तो ज्यादा जानकारी के लिए हम बात करते हैं मोहाली से हमारे संवाददाता जितेंद्र सगरवाल से तो जी जितेंद्र जी बताए की मोदी आ रहे हैं उनकी सुरक्षा को लेकर क्या इंतजाम के, तो के जो प्रवेश तो है, है वो पूरी तरह पुख्ता समाप्त किए हुए हैं आपको बताना चाहूंगा की पंजाब के जो दस जिले हैं दस जिलों के जो एस एस पी है वो उनको यहाँ कर्शन की गई है पूरी टुकड़ी यहाँ पर आई हुई है पंजाब तो के लेवल के जो ऑफिसर है उनको पूरे महा में तैनात किया गया है और एयरपोर्ट के जो आसपास का एरिया है वो पूरी तरह ठीक कर दिया है वहां तो पर कोई भी मीडिया पी, से लेके कोई छोटा मोटा पुलिस कर्मचारी वहां पर जा नहीं सकता सत्तर सौ कत्यादी यहाँ पर तनाक किए गए थे और नौ स्प्रेड जो है इसका आस पास हो गया है और ज्यादा कपेटर की वहाँ पर जांच की जा रही है

और पूरी तरह से उन्होंने ठीक कर दिया है और पूरी तरह से वहां पर फोर्स तलाश कर दी है जी मैम तो तमाम जानकारी देने के लिए शुक्रिया सबरवाल जी ये थे मोहाली से हमारे संवाददाता जतेंद्र सबरवाल आगे बढ़ते हैं खबरों की ओर तो पंजाब विधानसभा